Class 5 Chapter 2 The Smell of Bread and the Sound of Money हिंदी अनुवाद प्रश्न उत्तर के साथ। आज हम पढ़ेंगे 5वीं कक्षा का इंग्लिश का लेसन 2 द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी, यानी पावरोटी की सुगंध और पैसे की आवाज़। Warmer. Have you ever been to a shop selling bakery item? क्या आप कभी बेकरी का सामान बेचने वाले दुकान पर गए हैं? Have you smelt the delicious product there? क्या आपने वहाँ स्वादिष्ट उत्पादों का आनंद लिया है? How did you feel? आपको कैसा महसूस हुआ? कहानी पढ़ते हैं। There was once a stingy baker, but he baked delicious bread. यहाँ एक कंजूस पावरोटी वाला था जो बहुत स्वादिष्ट ब्रेड बनाता था। There was a poor man. यहाँ एक गरीब आदमी था। He wished to enjoy sweet smelling bread, but he did not have any money. वह स्वादिष्ट ब्रेड का आनंद लेना चाहता था, लेकिन उसके पास कोई पैसे नहीं थे। So he would stand outside the bakery every day. इसलिए वह बेकरी के बाहर खड़ा हो जाता था, enjoying the nice smell of baking bread. पके हुए ब्रेड का आनंद लेने के लिए। द बेकर वॉज वेरी एंग्री विथ द पुअर मैन। जो बेकर था, बेकर यानी पावरोटी बनाने वाला, जो बेकर था उस गरीब आदमी से बहुत नाराज था। ही फेल्ट दैट एनीवन हु स्मेल्ट हिज डिलीशियस प्रोडक्ट शुड पे फॉर द स्मेल। उसे लगता था कि जो कोई भी हमारे डिलीशियस प्रोडक्ट यानी कि स्वादिष्ट उत्पादों का आनंद लेता है या सुगंध लेता है, उसके लिए उसे पे करे, पैसे दे, पे यानी पैसे दे। सो ही टुक द पुअर मैन टू कोर्ट। इसलिए उसने उस गरीब आदमी को कोर्ट में घसीटा। कोर्ट यानी अदालत। द जज heard the baker's complaint patiently. जो जज थे वो बेकर की शिकायत को धैर्यपूर्वक सुनी। पेशेंटली यानी धैर्यपूर्वक, कंप्लेन यानी शिकायत। Then he asked the poor man, Do you have any money? फिर उसने उस जज गरीब आदमी से पूछा, क्या तुम्हारे पास कोई पैसे हैं? The poor man searched his pockets and produced 2 small coins. उस गरीब आदमी ने अपना पॉकेट को सर्च किया, यानी पॉकेट में खोजा और 2 छोटे कॉइन्स को निकाला। This is all the money I have, he said the judge. मेरे पास इतना ही पैसे हैं, उसने जज से कहा। द जज टुक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन। जज ने उस गरीब आदमी से पैसे ले लिए। द बेकर वाज डिलाइटेड। जो बेकर था वो बहुत खुश हो गया। डिलाइटेड यानी खुश होना। ही स्माइल्ड एंड eagerly held out his hand to take the money from the judge. वह उत्सुकता में और मुस्कुराते हुए जज से पैसे लेने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया। स्माइल्ड यानी मुस्कुराते हुए, eagerly यानी उत्सुकता से। But the judge did not give money
टू द बेकर, लेकिन जज ने बेकर को पैसे नहीं दिए। He only jingled the coin together. उन्होंने सिर्फ पैसे को खनखनाया। Then he returned them to the poor man. उसके बाद फिर उसने गरीब आदमी को पैसे लौटा दिया। Saying यानी कहते हुए, Punishment should fit the crime. सजा अपराध के लिए अपराध पर फिट बैठता है। द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ द ब्रेड शुड बी द साउंड ऑफ मनी। पावरोटी की महक की कीमत पैसे की आवाज होनी चाहिए। व्हाट टू नो जानने योग्य शब्द। स्टिंजी यानी कंजूस। बेकर यानी पावरोटी इत्यादि बनाने वाला। बेकरी यानी पावरोटी या बेचने की दुकान। डिलीशियस यानी स्वादिष्ट। कोर्ट यानी न्यायालय। जज यानी न्यायाधीश। कंप्लेन यानी शिकायत करना। पेशेंटली यानी धैर्यपूर्वक किसी चीज़ को सुनना, धैर्यपूर्वक। जिंगल्ड यानी खनखनाया। अब हम इसका प्रश्न उत्तर करते हैं। B1 है आंसर दिस क्वेश्चन ओरली। इसका पहला क्वेश्चन है व्हाट डिड द पुअर मैन एंजॉय एवरी डे। इसका आंसर होगा द पुअर मैन एंजॉयड द स्वीट स्मेल ऑफ ब्रेड एवरी डे। यानी जो गरीब आदमी था वह प्रतिदिन सुगंध लेता था ब्रेड का। बी नंबर व्हाट डिड द जज आस्क द पुअर मैन टू डू। जज ने गरीब आदमी से क्या करने को कहा। द जज आस्क द पुअर मैन डू यू हैव एनी मनी। द जज ने गरीब आदमी से पूछा क्या तुम्हारे पास कोई पैसे हैं। सी हाउ मच मनी डिड द पुअर मैन हैव। गरीब आदमी के पास कितने पैसे थे। आंसर द पुअर मैन हैव 2 स्मॉल कॉइन। गरीब आदमी के पास 2 छोटे कॉइन्स थे। डी व्हाट डिड द जज डू विथ द कॉइन। जज ने उस कॉइन के साथ क्या किया। आंसर द जज जिंगल्ड द कॉइन टुगेदर एंड रिटर्न्ड टू द पुअर मैन। जज ने उस पैसे को आपस में खनखनाया और गरीब आदमी को रिटर्न कर दिया। C1 राइट द ट्रू और फॉल्स इन द ब्रैकेट अगेंस्ट ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस। ए द बेकर वॉज अ जनरस मैन। जो बेकर था, जो पावरोटी बनाने वाला था, वह अच्छा आदमी था। फॉल्स नहीं। द बेकर वॉज एंग्री विद द पुअर मैन। जो बेकर था वह गरीब आदमी से गुस्सा था, नाराज था। ट्रू हाँ। सी द पुअर मैन हैज 6 कॉइन्स। गरीब आदमी के पास 6 कॉइन्स थे। फॉल्स नहीं। द जज गिव द मनी टू द बेकर। द जज थे, उसने बेकर को पैसे दे दिए। फॉल्स गलत।
द जज रिटर्न द क्वाइन टू द पुअर मैन। जो जज ने पैसे को गरीब आदमी को लौटा दिया। ट्रू। C2 टिक द ऑप्शन टू कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस। पहला है द बेकर टुक द पुअर मैन। जो बेकर था वह गरीब आदमी को कहाँ ले गया। ए में है हिज हाउस अपने घर पर, हिज शॉप अपने दुकान पर, कोर्ट न्यायालय में, द किंग राजा के पास। तो सही जवाब होगा सी, कोर्ट न्यायालय में ले गया। द बेकर हेल्ड आउट हिज हैंड टू टेक। जो बेकर था अपना हाथ अंदर किया क्या लेने के लिए। द ब्रेड नहीं, द केक, द स्वीट्स, द क्वाइन। सही जवाब होगा द क्वाइंस, पैसे लेने के लिए। 3 नंबर द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ ब्रेड वाज। जो पैसे था, जो ब्रेड की सुगंध का पैसे था वो कितना था। द साउंड ऑफ मनी या 2 क्वाइंस या द साउंड ऑफ म्यूजिक या 20 रुपीज़। सही जवाब होगा द साउंड ऑफ मनी। C3 देखते हैं आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। ए है वाई वॉज द बेकर एंग्री विद द पुअर मैन। जो बेकर था वह गरीब आदमी से क्यों नाराज था। आंसर होगा द बेकर एंग्री विद द पुअर मैन बिकॉज द पुअर मैन स्मेल्ट हिज डिलीशियस प्रोडक्ट शुड पे फॉर इट। जो बेकर था वह इसलिए नाराज था क्योंकि जो गरीब आदमी था वह उसके सामान को सुगंध लेता था और पे नहीं करता था। बी है वाई डिड द जज जिंगल्ड द क्वाइन टुगेदर। जज ने पैसे को क्यों खनखनाया। आंसर द जज जिंगल्ड द क्वाइन टुगेदर टू मेक द बेकर रियलाइज हिज मिस्टेक। द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ ब्रेड वॉज द साउंड ऑफ मनी। जज ने पैसे को इसलिए खनखनाया क्योंकि बेकर को रियलाइज हो सके उसकी गलती कि जो ब्रेड का सुगंध है उसका जो प्राइस है वह पैसे का आवाज़ था। सी गिव द डिड द जज डू जस्टिस टू द पुअर मैन गिव रीजन। ये क्या जज ने पुअर गरीब आदमी के साथ न्याय किया, जस्टिस किया। अपना रीजन दे। आंसर होगा यस, हाँ। द जज डिड जस्टिस टू द पुअर मैन। जो जज थे वह गरीब आदमी के साथ न्याय किए। बिकॉज पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम। ही स्मेल्ट द बेकर्स ब्रेड एंड द बेकर्स हियर द जिंगल्ड ऑफ क्वाइन। जो पनिशमेंट दिया वह फिट था क्योंकि बेकर ने ब्रेड गरीब आदमी का ब्रेड का सुगंध लिया था, इसलिए बेकर को भी पैसे की आवाज़ का सुनाया गया। D1 मैच द वर्ड विथ देयर अपोजिट मीनिंग। वन हैज़ बीन डन फॉर यू। उल्टे अर्थ वाले शब्द पर मिलान करना है। नीस यानी अच्छा, इसका उल्टा रूड यानी घमंडी। पनिशमेंट यानी दंड देना, इसका उल्टा हो जाएगा अपोजिट रिवार्ड यानी उसको प्रोत्साहित करना, रिवॉर्ड देना। स्टिंजी यानी कंजूस, कंजूस का हो जाएगा जेनरस यानी कि उदार आदमी, अच्छा आदमी। एंग्री यानी गुस्सा करना, इसका उल्टा हो जाएगा क्लेम। स्माइल्ड यानी हंसना, इसका उल्टा हो जाएगा विप यानी रोना। D3 देखते हैं रीअरेंज द जम्बल्ड लेटर्स टू मेक मीनिंगफुल वर्ड्स। यानी कि ये
उल्टे पुल्टे लेटर दिए हुए हैं, इसको मीनिंगफुल वर्ड में बदलना है, यानी कि सार्थक शब्द में लिखना है। ये हो गया MOYNE, इसका हो जाएगा MONEY, मनी यानी पैसा। BERAD, इसका हो जाएगा BREAD, ब्रेड। PORO, इसका हो जाएगा POOR, पुअर यानी गरीब। TUROC, इसका हो जाएगा COURT। RANGY, इसका हो जाएगा ANGRY। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe for more videos. Thank you.